class, the topic which I am going to discuss is about the concept and types of social institutes. So, first of all, we all know that we human beings are known as social animals. We cannot exist, we cannot continue our life without a society. So, we need a society so that we are adapted to many situations. And we need a society to exist. Our existence is not possible. हमारा अस्तित्व ही possible नहीं है अगर हम एक society में नहीं रहते हैं तो. So we all are social animals. So that is why, first of all, we should know the concept, differential concept. And before that, what are the outlines or what are the contents we are going to discuss in today's class is, first of all, we will know what is the meaning of institution, then we will see certain definitions of institution, then we will see what is social institution, okay? And then we will see the difference between the society and the social institution, okay? We will get the concept how the society is different from social institution, or social institutions are the part of the society. Then we will discuss about the definition and the elements of social institution. After discussing about the elements of social institution, we will see a constructive framework of a society. Then we will see the characteristics of social institution. Then after, we will discuss about certain types of social institution and what are the perspectives of social institution. And this is how, after completing, we will discuss about how the different types of social institution, what are their functions and how they are related or interrelated to each other. So let's start with the topic. So, what is institution? Institution is actually, it is a large, important organization which will be framed for a certain purpose. एक ऐसा लार्ज ऑर्गेनाइजेशन जो एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए फ्रेम किया जाए वो इंस्टीट्यूशन कहलाता है. जैसे एक यूनिवर्सिटी क्या हुई, एक इंस्टीट्यूशन हुई, तो जहाँ पर शिक्षा का आदान प्रदान हो, उस तरह की बातें हों. बैंक जो हुआ वो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हुआ. ओके, सो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंस्टीट्यूशन. सो वॉट इज इंस्टीट्यूशन, टू की वर्ड्स आर देयर. इट इज एन इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन. And this important organization will be framed for a certain purpose or certain particular purpose. So two keywords, how you can define institution. It is a important organization, or it is an organization which will be framed for a certain purpose. Like schools is also a part of institution, a type of institution. So what is the purpose over there? To educate the children. Now what is the definition? Following are some definitions like Bertrand, institutions are systems of social relationship for meeting various felt human needs. तो Bertrand के हिसाब से क्या कहा गया कि institutions जो है वो एक ऐसा social relationship है का system. Institution is the system of social relationship for meeting various felt human needs. हमारी जो आवश्यकताएं हैं एग्जिस्टेंस के लिए, उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जो एक सोशल रिलेशनशिप का सिस्टम होगा वो क्या कहलाएगा, इंस्टीट्यूशन कहलाएगा. तो उनके हिसाब से, बर्ट्रैंड के हिसाब से डेफिनेशन ये कहता है कि एक ऐसा अरेंजमेंट या एक ऐसा सिस्टम, किस चीज़ का सिस्टम, सोशल रिलेशनशिप का सिस्टम, जहाँ पर मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति हो. मैकाइवर और पेज के हिसाब से उन्होंने कहा कि इंस्टीट्यूशन एज एस्टैब्लिश्ड फॉर्म ऑफ कंडीशंस ऑफ प्रोसीजर. वो एक एस्टैब्लिश्ड फॉर्म है किसका, कंडीशंस ऑफ प्रोसीजर. प्रोसीजर क्या हो रहा, प्रोसीजर जैसे स्कूल में प्रोसीजर है, देयर इज टीचिंग एंड देन देयर इज एग्जामिनेशन सिस्टम. सो एस्टैब्लिश्ड फॉर्म ऑफ कंडीशंस ऑफ प्रोसीजर इज द इंस्टीट्यूशन. सो दीज आर द टू डेफिनेशंस गिवन. मेनी मोर आर देयर बट आई एम डिस्कसिंग ओनली टू. नाउ व्हाट इज सोशल इंस्टीट्यूशन? Social institution is the organized way a society develops to meet its basic need.
सोशल इंस्टीट्यूशन जो होगा एक सोसाइटी डेवलप करेगा। क्यों डेवलप करेगा? तो अपनी बेसिक आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए डेवलप करेगा। और जैसे कि आर्मी है, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देखें तो हमारी आर्मी है, बेसिक नीड क्या है? देश की सुरक्षा। तो देश की सुरक्षा के लिए एक सोसाइटी हमने डेवलप किया, ऑर्गेनाइज्ड वे ऑफ सोसाइटी हमने डेवलप किया, और वो क्या कहलाता है? सोशल इंस्टीट्यूशन कहलाता है। सो व्हाट विल बी द फंक्शन ऑफ आर्मी? फॉर द डिफेंस ऑफ देमसेल्फ एंड फॉर द नेशन। सो सोशल इंस्टीट्यूशन इज द ऑर्गेनाइज्ड वे अ सोसाइटी डेवलप्स टू मीट द बेसिक नीड्स। सो सोशल इंस्टीट्यूशन आर द ऑर्गेनाइज्ड प्लेटफॉर्म्स विच विल बी डेवलप्ड बाय द सोसाइटी, एंड दिस इंस्टीट्यूशन विल परफॉर्म और फुलफिल द सर्टन बेसिक नीड्स ऑफ ह्यूमन बींग्स। नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द सोसाइटी एंड द इंस्टीट्यूशन? तो अगर आप लोगों ने रीजनिंग का क्वेश्चन अगर करते होंगे तो वेन डायग्राम जानते होंगे। तो वेन डायग्राम में हम कह सकते हैं कि सोसाइटी जो है वो एक आउटर सर्कल है और उसके अंदर सोशल इंस्टीट्यूशन है। तो सोसाइटी एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है और सोशल इंस्टीट्यूशन उसका सब कॉन्सेप्ट है। सो सोसाइटी इज अ सिस्टम ऑफ सोशल रिलेशनशिप्स, व्हाइल इंस्टीट्यूशंस आर इज द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द रूल्स, ट्रेडिशन एंड यूजेस। सोसाइटी एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, उसका एक छोटा सा हिस्सा क्या है? सोशल इंस्टीट्यूशन है। सो वैरायटी ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन इज एग्जिस्टिंग इन आवर सोसाइटी एंड दे ऑल आर इंटर रिलेटेड विद ईच अदर। ओके, सो सोशल इंस्टीट्यूशंस आर द पार्ट ऑफ सोसाइटी। वी कैन से दैट सोशल इंस्टीट्यूशंस आर द पार्ट ऑफ द सोसाइटी। देन इंस्टीट्यूशंस आर द फॉर्म्स ऑफ प्रोसीजर विच आर रिकॉग्नाइज्ड एंड एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी। इंस्टीट्यूशन जो है वो एक प्रोसीजर के थ्रू बनता है। एक ही दिन में कोई इंस्टीट्यूशन डेवलप नहीं हो जाता है, बहुत सारी प्लानिंग होती है उसके पीछे। सो इंस्टीट्यूशंस आर द फॉर्म्स ऑफ प्रोसीजर विच आर रिकॉग्नाइज्ड एंड एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी। यू कैन सी ऑल द इंस्टीट्यूशंस आर नॉट एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी। ओके, सो इंस्टीट्यूशन इज डेवलप्ड थ्रू द डिफरेंट स्टेप्स ऑफ प्रोसीजर एंड देन इट इज बीइंग एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी। देन थर्ड डिफरेंस इज व्हाट? इंस्टीट्यूशन एग्जिस्ट फॉर द सोसाइटी एंड गवर्न द रिलेशनशिप बिटवीन द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। तो इंस्टीट्यूशन बनाया किसके लिए जाता है? सोसाइटी के लिए बनाया जाता है। एंड दिस इंस्टीट्यूशन विल गवर्न द रिलेशनशिप बिटवीन द सोसाइटी एंड द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। कोई भी अगर यूनिवर्सिटी है, सो यूनिवर्सिटी विल ब्रिज अ गैप बिटवीन द सोसाइटी एंड द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी, मेकिंग द पीपल एजुकेटेड फ्रॉम द नॉन और अनएजुकेटेड पीपल। Society represents the human aspect, while an institution is a social condition of behaviors. Okay? Society जो है वो एक broader concept है जो human aspect को represent करता है, जबकि institution जो है वो एक social condition है जो इंसान का group, एक human group जो है वो develop करेगा. So these are the basic difference, or broadly you can understand that social institutions are the part of the society. Now, what is the definition? How we can define social institutions? Social institution is an interrelated system of social roles, social norms organized around the satisfaction of an important social need or social function. So, social institution जो है वो interrelated system है. किस चीज का? Social roles का. जैसे आप अगर स्कूल में होते हैं तो आप अगर स्टूडेंट है तो आपका सोशल रोल वहां एक स्टूडेंट का हुआ, टीचर का एक अलग रोल हुआ, प्रिंसिपल का एक अलग रोल हुआ। कॉलेज में है तो वहां पर प्रोफेसर्स, टीचर्स, स्कॉलर्स, सो दे हैव सर्टेन रोल्स। देन देर आर सोशल नॉर्म्स ऑल्सो। वट आर द सोशल नॉर्म्स विच इज नाउअडेज गेटिंग बैनिस्ड? सोशल नॉर्म्स क्या है? तो वेन एवर यू नीड टू ग्रीट द टीचर्स, यू शुड ग्रीट द टीचर्स एंड you should take the permission and all that. So organized around the satisfaction of an important social need or social function. Social institution jo hai wo ek interrelated system hai. Kis kis cheezon ka interrelated system hai? To social roles ka interrelated system hai, social norms ka interrelated system hai jo organized hai. So teen key factors hue yahan par social institution mein: interrelated system hai, social roles ka, social norms ka, aur organized which is organized around the satisfaction of an important social need or social function.
Then social institutions are organized patterns of beliefs and behavior that are centered around basic social needs. तो हमारी किसी न किसी आवश्यकताओं को लेकर के ही एक सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो डेवलप होता है. सो सोशल इंस्टीट्यूशन जो है उसका पैटर्न जो होगा, बिलीफ जो होगा, उसका बिहेवियर जो होगा वो किस चीज पर सेंटर्ड होगा, इट विल बी सेंटर्ड ऑन आर बेसिक सोशल नीड्स. ओके, नाउ व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. अगर आप किसी भी सोशल इंस्टीट्यूशन में जाते हैं तो वहां क्या क्या एलिमेंट्स आपको देखने के लिए मिलता है. देयर मस्ट बी अ ग्रुप ऑफ पीपल. Any social institution will have a group of people, okay, and they all will be united by some common interest. If you are going to any industry, so industry may be workers hain, laborers hain, okay, then their managers, their CEOs and all that. So there is a group of people, and is in this group of people there will be categorization, there will be the not only the categorization, there will be a social role to each and every group of people. And they all people will be united for the common interest. Common interest हो सकता है वहां पर उनकी salary हो, okay? उनका production हो, उनकी company का कितना production हो रहा है. Then third element is having material resource. कोई भी social institution होगा तो उसको एक अपनी building होगी, उसका एक अपना furnitures का set होगा. So that is what material resource. So third element is what material resource. फोर्थ इज वॉट नॉर्म्स. हैविंग नॉर्म्स, बिना नॉर्म्स का कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं चल सकता है. अगर नॉर्म्स नहीं होंगे तो वर्कर्स कभी 8 बजे आएंगे, कभी 10 बजे आएंगे, कभी मन होगा नहीं आएंगे. सो दे सो इफ यू आर ज्वाइनिंग एट एनी प्लेस, वॉट दे गिव यू, दे गिव यू अ सर्विस बुक. सो इस सर्विस बुक में क्या लिखा हुआ रहता है, तो उनके नॉर्म्स लिखे हुए रहते हैं. एज अ वर्कर आपका क्या रोल है, आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन का, तो वो उस इंस्टीट्यूशन का कुछ ना कुछ नॉर्म्स होगा. देन दे विल फुलफिल सम सोशल नीड्स. अगर टेक्सटाइल कंपनी है तो सोशल नीड हमारी क्या है, हमें कपड़े चाहिए, तो उस कपड़ों को फुलफिल करना है तो हमारी बेसिक नीड हुई कपड़ों की आवश्यकता. उसके लिए एक इंस्टीट्यूशन हमने डेवलप कर दिया, एक टेक्सटाइल वर्कर्स डेवलप कर दिया. ओके, सो दीज आर द फाइव बेसिक एलिमेंट्स ऑफ एनी सोशल इंस्टीट्यूशन. दैट सोशल इंस्टीट्यूशन विल हैव अ ग्रुप ऑफ पीपल. These group of people will be united by some common interest, okay? And basically the common interest over there is salary and the norms, okay? Each institution will have some material resources, their machines, their furnitures, okay, their building, their campus. Then each social institution will have certain set of norms which this group of people belonging to that institution need to follow. And the last one is they will fulfill some social need. किसी न किसी social need की आवश्यकता को पूरी करने के लिए ही हम लोग social institution develop करते हैं. अगर हम इसमें detail में जाएं elements of social structure में, then वहां पर फिर हम बात करते हैं social status की. तो जैसे मैंने कहा categorization होगा, वहां एक group of people है. One of the element of the social institution is what? There must be a group of people. तो यहां group of people का सभी का same social status तो नहीं होगा. कुछ जो होंगे वो support staff होंगे, कुछ जो होंगे वो workers होंगे, कुछ जो होंगे वो managing level पे होंगे, कुछ जो होंगे वो CEO के level पे होंगे. तो उस group of people में भी further classification होगा on the basis of their social status, on the basis of their social roles and their social groups. ओके, नाउ अगर हम संरचना की बात करें तो एक सोसाइटी को तीन बेसिक पर हम क्लासिफाई कर सकते हैं, सोशल इंस्टीट्यूशन, सोशल ग्रुप्स एंड स्टेटसेस एंड रोल्स. तो सोशल इंस्टीट्यूशन पे दो तरह के सोशल इंस्टीट्यूशन हम सोसाइटी में देख सकते हैं, एक ट्रेडिशनल सोशल इंस्टीट्यूशन होगा और दूसरा इमर्जेंट सोशल इंस्टीट्यूशन होगा. तो ट्रेडिशनल सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, जो बाय बर्थ आपको मिल जा रहा है, आपकी फैमिली आपको बाय बर्थ मिल रही है, आपका रिलीजन आपको बाय बर्थ मिल रहा है. एजुकेशन जो है वो ट्रेडिशनल है, हम वैदिक शिक्षा की बात करते हैं, वैदिक एज से बात करते हैं, हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जब आप पढ़ते हैं तो एजुकेशन इज ऑल्सो अ ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. तो वहां पर क्या होती थी, दैट इज गुरुकुल्स होते थे. देन गवर्नमेंट, हमारी देश की सभ्यता या हमारी देश की हिस्ट्री की बात करते हैं तो जो हरप्पन सिविलाइजेशन हो,
चाहे मोहनजोदड़ो की जो सिविलाइजेशन है, तो वो उन सभी सिविलाइजेशन में वहीं से गवर्नेंस की बात आती रहती है. राजा होते थे या मंत्री होते थे, सो दे यूज टू गवर्न दैट पर्टिकुलर एरिया. एंड देन इकोनॉमी, दीज फाइव आर द ट्रेडिशनल सोशल इंस्टीट्यूशंस. अब कुछ सोशल इंस्टीट्यूशन जो है इनसे इमर्ज होकर के बने. अब इमर्जेंट सोशल इंस्टीट्यूशन जो लाइफ लॉन्ग बाय बर्थ नहीं मिले, हमने अचीव किया, डेवलप किया अपने लाइफ लॉन्ग में. तो इमर्जेंट सोशल इंस्टीट्यूशन क्या क्या हो सकते हैं? स्पोर्ट्स, तो अभी खेल यूनिवर्सिटी की बात की जा रही है, तो स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूशन अगर बनते हैं तो वो इमर्जेंट इंस्टीट्यूशन. किससे डेवलप हुआ? एजुकेशन से डेवलप हुआ. मास मीडिया, मास मीडिया अभी आप, हम और आप सोशल मीडिया पर मिल रहे हैं, सो दिस इज ऑल्सो इमर्जेंट टाइप ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. यहाँ पर भी कुछ नॉर्म्स हैं, यहाँ पर भी हम लोग एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो यूनाइटेड हैं. देन साइंस एंड मेडिसिन, ये भी एक इमर्जेंट सोशल इंस्टीट्यूशन हुआ. और बेसिक वो कहाँ से आया? तो एजुकेशन से आया. मिलिट्री, मिलिट्री कहाँ से डेवलप हुई? तो गवर्नमेंट से डेवलप हुई. सो दीज आर द इमर्जेंट सोशल इंस्टीट्यूशन. सोसाइटी को फिर हम अगर स्टेटस और रोल के हिसाब से देखें तो वहां पर एक है एस्क्राइब्ड स्टेटस और एक है अचीव्ड स्टेटस. फिर यहां पर बाय बर्थ वाला ही डेफिनेशन आ जाएगा. एस्क्राइब्ड स्टेटस, जो स्टेटस आपको बाय बर्थ मिल गया वो एस्क्राइब्ड स्टेटस है. और अचीव्ड, जो अपने लाइफ लॉन्ग में आपने अचीव किया अपने स्किल के बेसिस पे, अपने एजुकेशन के बेसिस पे, दैट विल बी अचीव्ड स्टेटस. सो व्हाट आर द एस्क्राइब्ड स्टेटस? व्हाट इज द एग्जांपल ऑफ एस्क्राइब्ड स्टेटस? एस्क्राइब्ड स्टेटस एग्जांपल विल बी रेस, एथनिसिटी. ओके, योर रेस इज एस्क्राइब्ड बाय बर्थ, वो मिल जाता है. ओके, एज बाय बर्थ आपका काउंट होने लगता है, एक दिन के हुए, दस दिन के हुए, महीने भर के हुए, साल भर के हुए. जेंडर, मेल है फीमेल है. क्लास, ओके. सो ये सब क्या है? एस्क्राइब्ड स्टेटस है. सोसाइटी में आपको ये स्टेटस आपके बर्थ के हिसाब से बाय बर्थ आपको मिल जा रहा है. आपने लाइफ में जो स्टेटस अचीव किया वो क्या हो सकता है? एजुकेशन सबसे पहला. जब एजुकेशन हो जाती है तब क्या होगा? फिर ऑक्यूपेशन, आप किस ऑक्यूपेशन में जाते हैं. एंड देन इनकम लेवल. सो ऑल दीज थ्री आर इंटर रिलेटेड, एजुकेशन, ऑक्यूपेशन एंड इनकम लेवल. ओके, नाउ द सोसाइटी कैन बी डिवाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ सोशल ग्रुप्स इंटू टू टाइप्स, दैट इज प्राइमरी ग्रुप्स एंड सेकेंडरी ग्रुप्स. फिर यहाँ पर प्राइमरी ग्रुप्स जो बाय बर्थ फैमिली में मिल रहा है वो क्या है? प्राइमरी ग्रुप है. और आप जब घर से बाहर निकलते हैं और तब जो ग्रुप डेवलप करते हैं वो क्या होगा? सेकेंडरी ग्रुप होगा. तो फैमिली मेंबर्स आपके प्राइमरी सोशल ग्रुप में आएंगे. क्लोज फ्रेंड्स जो फैमिली के होंगे उसके हिसाब से, जो बर्थ के हिसाब से आपके कुछ दोस्त बन गए, वो क्या है? वो आपके प्राइमरी सोशल ग्रुप में आएंगे. पीयर्स, आपके सहपाठी जो हैं वो क्या है? आपके प्राइमरी ग्रुप्स में आते हैं. सेकेंडरी ग्रुप्स की अगर हम बात करें, देन स्कूल्स, जब आप घर से बाहर निकलते हैं स्कूल को जाते हैं तो स्कूल में एक अलग फ्रेंडशिप सर्कल बनता है, वो सेकेंडरी ग्रुप का एग्जाम्पल हुआ. चर्चेस, कोऑपरेशंस, ओके, कॉरपोरेशंस. सो दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ सेकेंडरी ग्रुप्स. नाउ नेक्स्ट इज, सो नाउ वी विल सी द सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. जो भी सोशल इंस्टीट्यूशन होगा वो यूनिवर्सल होगा. ओके, दे वैरी फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड अक्रॉस द कल्चर्स. यहाँ कहा जा रहा है कि सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो टाइम टू टाइम क्या कर रहा है? वैरी कर रहा है. आप एजुकेशन सिस्टम को ही देख लीजिए, तो हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन पढ़ते थे तो वहां पर गुरुकुल हुआ करता था, पढ़ने के लिए वेद हुए करते थे, हुआ करते थे. और अभी हम बात कर रहे हैं कि दैट इज क्या, व्हाइट हैट जूनियर का कोडिंग की सिस्टम, कोडिंग एजुकेशन पढ़ना चाहिए. तो ये टाइम टू टाइम रिक्वायरमेंट के हिसाब से सोशल इंस्टीट्यूशन का कंस्ट्रक्शन जो होगा उसमें चेंजेस आता रहेगा. कल्चर के हिसाब से चेंज आएगा. आप यहाँ का स्कूल सिस्टम देखिए या एजुकेशन सिस्टम देखिए, और जापान और फिनलैंड का एजुकेशन सिस्टम देखिए, तो कल्चर के हिसाब से वहां पर क्या है? वेरिएशन आएगी. इन टर्म्स ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी, ओके, सोशल इंस्टीट्यूशन की कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से फिर आप चेंजेस देखेंगे. ओके, कोई एक लोकल लेवल पे स्कूल है, कोई स्कूल अगर नेशनल लेवल पे नोन है तो वो कॉम्प्लेक्सिटी में अंतर है. देन स्पेशलाइजेशन,
के बेसिस पे अगर खेल यूनिवर्सिटी बनती है तो वो स्पेशलाइज्ड होगी, आर्ट्स का कॉलेज है तो वो स्पेशलाइज्ड है। तो सोशल इंस्टीट्यूशन, कुछ इंस्टीट्यूशन एक पर्टिकुलर काम को ही करेंगे तो वो क्या कहलाएंगे, स्पेशलाइजेशन के बेसिस पे फिर वेरिएशन आएगा स्कोप। ओके, देन पर्पस आर एंड देन फॉर्मेलिटी एंड ऑर्गेनाइजेशन। ओके, सो दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक, सेकेंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट इज सोशल इंस्टीट्यूशन आर रेसिस्टेंट टू चेंज, दे टेंड टू परसिस्ट। ओके, कोई भी सोशल इंस्टीट्यूशन हो तो वो क्या है, रेसिस्टेंट टू चेंज, चेंजेस होगा, वेरिएशन आएगा, बट दे विल परसिस्ट। क्या एजुकेशन सिस्टम वैनिश हो जाएगा? नहीं होगा। क्या मेडिकल जो इंस्टीट्यूशन है वो वैनिश हो जाएंगे? नहीं होंगे। टाइम टू टाइम उसमें एडवांसमेंट होती जाएगी पर वो परसिस्ट करेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर इज ईच इंस्टीट्यूशन विल परफॉर्म टू टाइप्स ऑफ सोशल फंक्शन। हर एक इंस्टीट्यूशन जो है वो दो तरह का सोशल फंक्शन परफॉर्म करता है, एक होगा प्राइमरी फंक्शन और दूसरा होगा सेकेंडरी फंक्शन। तो प्राइमरी फंक्शन क्या है, जिस बेसिक फंक्शन के लिए वो सोशल इंस्टीट्यूशन का ऑर्गेनाइजेशन किया गया है वो है प्राइमरी फंक्शन। तो अगर एजुकेशन सिस्टम में स्कूल्स या कॉलेज बने तो वहां एजुकेशन का आदान प्रदान होना है, वो प्राइमरी फंक्शन है। बट अगर वहां पर फिलैंथ्रोपी की भी अगर कार्य किए जा रहे हैं या सोसाइटी को किसी न किसी तरह से बेनिफिट अगर दिया जा रहा है तो वो उसका क्या हुआ, सेकेंडरी फंक्शन हुआ या फिर हिडन फंक्शन हुआ या फिर लैटेंट फंक्शन हुआ। तो किसी भी सोशल इंस्टीट्यूट का दो फंक्शन होगा, प्राइमरी फंक्शन होगा और सेकेंडरी फंक्शन होगा। ओके, देन फ्यू मोर कैरेक्टरिस्टिक्स आर देयर। सोशल इंस्टीट्यूशन आर इंटर रिलेटेड, कोई भी सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो इंटर रिलेटेड है, डिपेंडेंट एक दूसरे पर। आप सोसाइटी में देखिए कि अगर एजुकेशन है तभी मेडिकल फील्ड वाले लोग एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो मेडिकल इंस्टीट्यूशन जो है, मेडिकल कॉलेजेस जो है, ओके, देन इंजीनियरिंग, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग की जब हम बात करते हैं तो वहां पर मेडिकल इंस्टीट्यूशन और इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशन दोनों एक साथ काम कर रहे होते हैं। सो वट एवर सोशल इंस्टीट्यूशन आर देयर इन आर सोसाइटी, इन आर सराउंडिंग, दे ऑल आर इंटर रिलेटेड टू ईच अदर। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर इज वॉट, द सोशल इंस्टीट्यूशन आर रिलेटिवली परमानेंट। चेंजेस आएंगे, वेरिएशंस आएंगे, बट दे विल बी टेंड टू परसिस्ट एंड दे विल बी परमानेंट। सोशल इंस्टीट्यूशंस आर द ग्रेट कंजर्वर्स, दे कंजर्व, व्हाट दे कंजर्व, आर कल्चर, आर ट्रेडिशन। तो जो भी सोशल इंस्टीट्यूशन है वो हमारे कल्चर, हमारे ट्रेडिशन को क्या करता है, कंजर्व करता है एंड ट्रांसमिट दिस कल्चरल हेरिटेज फ्रॉम वन जनरेशन टू द अनदर जनरेशन। Then the next characteristic feature is what? Use symbols to distinguish. हर एक social institution का एक अपना symbol होता है, चाहे वो flag के form में हो, वो logo के form में हो। जैसे अभी हमारे जो teacher, educators, social service, तो हमारा भी एक logo आया है। तो we are also a part of social institution, a type of social institution, and we are also having a symbol which is distinguishing us from the others. Then each social institution will possess material objects. कोई भी social institution हो उसके पास अपना एक material object होगा। तो material object में क्या, उसकी building होगी, उसका एक अपना campus होगा, उसके furnitures होंगे, उसके gadgets होंगे। Then social institutions are patterns of behavior brought about the central need of human beings in the society. जो भी सोसाइटी है, जहाँ की भी एग्जिस्टिंग सोसाइटी है, उसकी जो बेसिक नीड है, उस बेसिक नीड के हिसाब से सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो फ्रेम किया जाता है। एक बहुत अच्छी बात मैंने मीम देखा था कि हम सोचते हैं कि ओलंपिक्स में बहुत अच्छा प्रदर्शन करें, पर स्कूल्स में क्या होता है, स्कूल्स में मैक्सिमम 1 to 2 पीरियड्स, एक्टिविटी पीरियड, और वो भी पीटी के नाम पर डिवोट किया जाता है, और जिसमें भी बच्चे, ज्यादातर बच्चे, ज्यादातर टीचर्स उसको क्लास में ही बैठा करके रखते हैं। और एक बड़ी अच्छी मूवी आई थी राजकुमार राव जी की, तो जिसमें वो एक पीटी टीचर थे, आई एम नॉट रिमेम्बरिंग दैट नेम। तो हमारी बेसिक नीड अभी खेल में बच्चों का प्रदर्शन देखना नहीं है, तो हम एक्सपेक्टेशन कैसे लगा करके बैठे कि ओलंपिक्स में हम बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। इसीलिए हम
सोशल इंस्टीट्यूशंस हमारी बेसिक नीड्स के आसपास ही भ्रमण कर रहा होता है, और चाइना या यूएसए तो वहाँ पर उस वहाँ की बेसिक नीड के हिसाब से बच्चों को उस तरह का प्रशिक्षण एक शुरुआत से ही दी जाती है। तो जो भी सोशल इंस्टीट्यूशन बनेगा वो उस पर एग्जिस्टिंग सोसाइटी के बेसिक नीड्स पर डेवलप होगा। सो दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन। नाउ वी विल सी व्हाट आर द पर्सपेक्टिव्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस। ओके, सो देर आर फोर बेसिक पर्सपेक्टिव्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन। व्हाट आर दीज? सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। ओके, देन देर विल बी फंक्शनल पर्सपेक्टिव। Then after functional perspective there will be conflict perspective, and then interactionalist perspective. So there are four basic perspectives of social institutions. So let's start with the sociological perspective. तो social institution बनाया किस परिपेक्ष में जाता है? वो चार परिपेक्ष है: sociological परिपेक्ष, सामाजिक, functional किस कार्य के लिए बना, conflict आपने देखा ना कि हम कैटेगराइजेशन कर देते हैं सोशल इंस्टीट्यूशन जो भी होगा वहां पर एक ग्रुप ऑफ पीपल होगा और उस ग्रुप ऑफ पीपल को भी हम क्या करते हैं कैटेगराइज करते हैं। तो फिर कॉन्फ्लिक्ट होता है कि कौन डोमिनेंट है और कौन रिसेसिव है, या किसके पास पावर है और कौन उस पावर का यूज कर रहा है, किस पर यूज कर रहा है। तो वहां पर कॉन्फ्लिक्टिंग पर्सपेक्टिव आएगा। एंड द लास्ट वन, लास्ट पर्सपेक्टिव इज इंटरैक्शनलिस्ट। सो वी विल डील ईच वन one by one. So sociological perspective may be the best described as a way of seeing or understanding a social reality. तो मार्क्सिज्म की क्लास आपने की है कल, तुलिका मैम ने पढ़ाया था। तो टू ऑफ द डोमिनेंट सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव दैट कैन बी यूज टू एनालाइज सोशल इंस्टीट्यूशन आर फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव एंड द कॉन्फ्लिक्टिव पर्सपेक्टिव। तो कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव जो है वो कहाँ से आया? तो मार्क्सिज्म से आया। और सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव मतलब एक सोसाइटी की बेसिक नीड के हिसाब से सोशल इंस्टीट्यूशन का बनना, दैट विल कम अंडर द सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। नेक्स्ट इज द फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव। व्हाट इज फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव? सो सोशल इंस्टीट्यूशंस परफॉर्म सच वाइटल फंक्शंस फॉर ह्यूमन सर्वाइवल दैट नो सोसाइटी इज विदाउट इट। तो जो भी सोशल इंस्टीट्यूशन का फ्रेमिंग किया जाता है या एक सोशल इंस्टीट्यूशन फ्रेम किया जाता है तो किसी न किसी पर्पस के लिए फ्रेम किया जाता है, किसी न किसी फंक्शन के लिए फ्रेम किया जाता है, और वो वाइटल फंक्शन होता है। व्हाट इज वाइटल? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वाइटल? एनीथिंग बाई ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ विच द सर्वाइवल वुड बी डिफिकल्ट। ओके, सो ह्यूमन सोसाइटी का सर्वाइवल इन सोशल इंस्टीट्यूशन के बगैर जो होगा वो डिफिकल्ट होगा। सो दैट इज वाई देर आर फाइव बेसिक फंक्शनल पर्सपेक्टिव ऑफ फ्रेमिंग एनी सोशल इंस्टीट्यूशन। वन इज वॉट? रिप्लेसिंग मेंबर्स। हमें कोई अमरत्व का वरदान तो नहीं प्राप्त है, तो हमेशा क्या होगा, एक फैमिली क्या है, टाइप ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन, तो वहां पर मेंबर्स क्या होते हैं, रहते हैं, रिप्लेस होते रहते हैं। सो ओल्ड जनरेशन विल डाई आउट, देन द न्यू जनरेशन ऑफ द सेम फैमिली विल कम। सो वहां पर फंक्शन क्या हो गया? रिप्लेसिंग मेंबर्स। देन सोशलाइजिंग न्यू मेंबर्स। अब जो न्यू मेंबर्स आए उन्हें पढ़ाना है, लिखाना है, सोशल बनाना है, तो वहां पर फिर हम उन्हें कहाँ भेजते हैं? तो एजुकेशनल सोशल इंस्टीट्यूट में भेज देते हैं, जहां पर वो जाकर के सोशल होते हैं, सिविक सेंस सीखते हैं। देन प्रोड्यूसिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग गुड्स एंड सर्विस। कुछ सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो इसलिए बनाया जाएगा, उसका फंक्शन क्या होगा? तो सामानों का बनाना, प्रोडक्शन और उसका डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, आप यहां पर बैठ करके अगर कश्मीर का सेब खा रहे हैं तो इट इज बिकॉज ऑफ व्हाट? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। देन प्रिजर्विंग ऑर्डर्स, ऑर्डर्स को प्रिजर्व करने के लिए, एंड प्रोवाइडिंग अ सेंस ऑफ पर्पस। Each social institution is having some purpose. Then only they are framed and then only they are existing. So these are the functional perspective of social institution. Third is the conflict perspective. पहला में हम लोग देखें कि sociological perspective, society के basic needs के लिए जो social institution को frame किया जा रहा है तो वो sociological perspective है, जिसके बगैर एक social institution के एब्सेंस के वजह से अगर हमारा सर्वाइवल डिफिकल्ट हो जाता है, देन
that will come under sociological perspective. Functional perspective हमने देखा, replacing members, then socializing new members, producing and distribution of goods and services, preserving orders and providing a sense of purpose. Conflict perspective जो है, तो do not view social institution working harmoniously for the common good. Powerful people will control the society's institution. ये हम आसपास अपने देख रहे होते हैं. Conflicting perspective ये कहता है कि कोई भी सोशल इंस्टीट्यूशन है तो वहाँ पर जो पावरफुल ग्रुप ऑफ पीपल होंगे वो कंट्रोल करेंगे उस पर्टिकुलर सोशल इंस्टीट्यूशन को. एंड द सेकेंड पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्टिव पर्सपेक्टिव इज व्हाट, दे विल मैनिपुलेट देम टू मेंटेन वेल्थ एंड पावर. सो जो जो पावरफुल ग्रुप ऑफ पीपल हैं या पावरफुल ग्रुप जो है वो कंट्रोल कर रहा होता है उस पर्टिकुलर सोशल इंस्टीट्यूशन को, मैनिपुलेट कर रहा होता है इन टर्म्स ऑफ वेल्थ एंड पावर. For example, a nation's wealthy elite, top 1% control the 34% of privately owned wealth in US. ये एक डेटा है कि US में जो top 1% लोग हैं वो 34% privately owned wealth को wealth को own करते हैं. And they will sit on boards of the corporations and the university. तो ये जो conflicted perspective कहता है कि powerful लोग जो होंगे या powerful group जो होगा society का वो कहाँ बैठेंगे, तो ये बोर्ड के मेंबर्स होंगे, कॉरपोरेशंस के मेंबर्स होंगे, यूनिवर्सिटीज के बोर्ड मेंबर्स होंगे. एंड दे विल मेक डोनेशंस टू पॉलिटिकल कैंडिडेट्स. देन द इंटरैक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव, ये लास्ट पर्सपेक्टिव है किसी भी सोशल इंस्टीट्यूट को फ्रेम करने का. ये कहता है कि द इंटरैक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव अटेम्प्ट्स टू अंडरस्टैंड द मीनिंग्स पीपल एसोसिएट विद देयर सोशल एक्शन एंड सोशल इंस्टीट्यूशन अराउंड देम. ओके, तो जैसे ये मीडिया है तो मीडिया इज व्हाट, व्हाट इज द पर्सपेक्टिव ओवर हियर, इंटरैक्शनलिस्ट, वी आर इंटरैक्टिव. ओके, एंड व्हाट इज द बेसिक नीड ओवर हियर, टू गेट एजुकेटेड. ओके, सो दिस इज द इंटरैक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव. नाउ देयर आर फाइव बेसिक टाइप्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. ओके, so what are these five basic types of social institution? These are family institution, family is also institution, educational institution, economic institution, political institution and religious institution. Okay, and this classification of the five types of social institution was given by Igbo, Natu and Non-Yellow in 2003, 2007 and 2009. So let's see what are the definitions of these five basic types of social institution. तो पहला social institution जो है वो family है. Family को हम कैसे define कर सकते हैं, तो family जो है वो एक socially defined set of relationships between at least two people related by birth, marriage, adoption. Okay? एक family जो होगा वो एक group of people होगा और यहाँ पर कम से कम कितने होने चाहिए, दो. और ये दो लोग एक रिलेशनशिप में हो, दिस रिलेशनशिप मे बी बाय बर्थ, ओके, दैट इज ब्रदर्स और सिस्टर्स, मे बी बाय मैरिज, हस्बैंड एंड वाइफ, अडॉप्शन, दे हैव अ चाइल्ड, अडॉप्शन. ओके, सो फैमिली इज अ डिफाइंड सेट ऑफ रिलेशनशिप्स बिटवीन टू और मोर पीपल विद हु आर रिलेटेड बाय बर्थ, मैरिज और अडॉप्शन. नाउ नेक्स्ट इज एजुकेशन इंस्टीट्यूशन. ओके, it is a formal process. Education is what? It is a formal process in which knowledge, skills and values are systematically transmitted from one individual group to the another. So educational institutions kya hai, ye ek formal process hai jisme education knowledge, skill aur values jo hoga wo systematically transmit hoga. कहां से कहां ट्रांसमिट होगा, एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, एंड दैट ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल विल बी नोन एज फैकल्टी, टू अनदर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, दैट इज द स्टूडेंट्स. नाउ द थर्ड टाइप ऑफ बेसिक सोशल इंस्टीट्यूशन इज द रिलीजियस सोशल इंस्टीट्यूशन. तो रिलीजियस सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, इट इज यूनिफाइड सिस्टम ऑफ बिलीव्स एंड प्रैक्टिसेस पर्टेनिंग टू द सुपर नेचुरल and to norms about the right way to live that is shared by a group of believers.
तो एक रिलीजन जो है वो एक यूनिफाइड सिस्टम है, किस चीज़ का, मान्यताओं का, बिलीव्स का, प्रैक्टिसेस का, और किसके लिए, सुपर नेचुरल, ईश्वर। ओके, सो सुपर नेचुरल एंड टू द नॉर्म्स अबाउट द राइट वे टू लिव। कोई भी रिलीजन हमेशा यही सिखाता है कि किस सही जीने का सही तरीका क्या है। ओके, सो दिस रिलीजन इज सोशियोलॉजिस्ट ट्रीट रिलीजन एज अ सोशल रादर देन सुपर नेचुरल फेनोमेना। तो जो सोशियोलॉजिस्ट हैं वो रिलीजन को किसी सुपर नेचुरल फेनोमेना से नहीं रिलेट करते हैं, वो एक रिलीजन को पार्ट ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन मानते हैं। देन फोर्थ वन इज द इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस। सो सोशियोलॉजिस्ट अंडरस्टैंड द इकोनॉमी एज अ सेट ऑफ अरेंजमेंट्स बाय विच अ सोसाइटी प्रोड्यूसेस डिस्ट्रीब्यूटेड कंज्यूम गुड्स सर्विसेज एंड अदर रिसोर्सेज। सो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन जो है वो एक सेट ऑफ अरेंजमेंट्स है जिसके थ्रू सोसाइटी जो है वो प्रोड्यूस करेगी, डिस्ट्रीब्यूट करेगी, कंज्यूम करेगी और सर्विसेज प्रोवाइड करेगी, और ये सब किस पर डिपेंडेंट होगा, तो रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट होगा। रिसोर्सेज क्या है, जो हमारे नेचर ने हमें दिया है। ओके, नाउ नेक्स्ट इज व्हाट, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस। सो इंस्टीट्यूशन दैट पर्टेन टू द गवर्नेंस ऑफ द सोसाइटी, its formal distribution of authority, its use to force and its relationships to other societies and political unit. So an important political institution in modern society is the apparatus of governance over a particular territory. So political institution kya hai, a form of governance hai. It society ko government chahiye, kyun chahiye, taki wahan par rules or regulations jo hai wo सही तरीके से फॉलो किया जा सके, सोसाइटी के किसी भी लोगों का के जो राइट्स हैं या उनके जो अधिकार हैं उनका हनन ना हो, सभी सही से रह सके, तो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन इसलिए जरूरी है। नाउ हर एक सोशल इंस्टीट्यूशन का अपना एक काम होगा, फंक्शंस होगा। सो नाउ वी विल सी द फंक्शंस ऑफ डिफरेंट सोशल इंस्टीट्यूशंस। सो वन ऑफ द फंक्शन, नाउ वी विल स्टार्ट विद द फंक्शन ऑफ द फैमिली। वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द definitions of different types of social institution. Now we have to discuss about the functions of different types of social institution. Now what is the function of family? So according to W.F. Ogburn, sociologist, unke hisab se family ke ye six permanent function hai. Kya hai? Reproduction, taki replacement of members of the society hota rahe. Protection, family jo hai wo aapko protect karti hai. Socialization, aap jante hain ki योर मदर इज योर फर्स्ट टीचर, तो वो आपको बचपन से ही सोशल बनाना शुरू करती है, हाउ टू बिहेव विद द पीपल। एक फैमिली में ही आप सीखते हैं कि किस तरह से सोशल एटिकेट्स आपका होना चाहिए। देन रेगुलेशन ऑफ द सेक्सुअल बिहेवियर इज ऑल्सो मेंटेन्ड बाई द फैमिली। अफेक्शन एंड कंपेनियनशिप, ओके, बिटवीन द फैमिली मेम्बर्स देर इज अ बॉन्ड ऑफ अफेक्शन, देर इज द बॉन्ड ऑफ कंपेनियनशिप। एंड प्रोवाइडिंग ऑफ सोशल स्टेटस, एक फैमिली ही आपको शुरुआत में और हमेशा एक सोशल स्टेटस प्रदान करती है। सो दीज आर द फंक्शंस ऑफ द फैमिली इज एज अ सोशल इंस्टीट्यूट। नाउ हाउ एजुकेशन, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स। सो फर्स्ट फंक्शन इज सोशलाइजेशन एंड कल्चरल ट्रांसमिशन। एजुकेशन के थ्रू हम क्या करते हैं, सोशलाइज करते हैं और कल्चर को ट्रांसमिट किया जाता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। तो कैसे कल्चर को ट्रांसमिट किया जाता है, जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, जब आप सिविक्स पढ़ते हैं, तो आपको पता चलता है कि आपके कल्चर में क्या था, क्या कौन सी बातें थी। तो सोशलाइजेशन आपको सिखाया जाता है एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, और कल्चर के ट्रांसमिशन को भी सिखाया जाता है सोशल इंस्टीट्यूट में। देन इट एक्ट्स एज अ ब्रिज दैट लिंक यंगर एंड ओल्डर जनरेशन। Always our teachers, they are from the another generation and the students are from the another generation, so they bridge the gap. These educational institution is bridging the gap between the older generation and the younger generation. Then these educational institutes are also inculcating the value of national integration.
अभी नेशनल इंटीग्रेशन क्या, हम लोग ग्लोबल इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं, ग्लोबल विलेज की बात कर रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन ऑफ एजुकेशन की बात कर रहे हैं. सो दिस एजुकेशन इज प्रोवाइडिंग अ प्लेटफॉर्म फॉर नेशनल इंटीग्रेशन. ओके, जैसे कि नाइजीरिया में टीचिंग ऑफ हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड शेयर्ड कल्चर बिलीव्स कुड फॉस्टर सेंस ऑफ वननेस अमंग हेट्रोजीनियस पीपल. नाइजीरिया में की जो पॉपुलेशन है वो हेट्रोजीनियस है, तो वहां पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो है वो बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे हैं ताकि वहां पर नेशनल इंटीग्रेशन को मेंटेन किया जा सके, उसे डेवलप किया जा सके. थर्ड इम्पॉर्टेंट फंक्शन इज द मैन पावर डेवलपमेंट. एजुकेशन एक्ट्स एज अ टूल, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस एक्ट्स एज अ टूल फॉर द मैन पावर डेवलपमेंट. ऑल्दो वी नो एग्जाम्पल इज लाइक जापान. जापान दो बार वर्ल्ड वॉर में हिरोशिमा एंड नागासाकी न्यूक्लियर अटैक्स वॉज देयर, बट दे डिडंट हैड एनी नेचुरल रिसोर्स. वॉट दे हैड, दे हैड द मैन पावर रिसोर्स. ओके, टेक्निकली डेवलप्ड. सो दैट इज वाई स्टिल फेसिंग दोज टू न्यूक्लियर अटैक्स, न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक्स, दैट कंट्री इज वन ऑफ द टॉप फाइव डेवलप्ड नेशंस इन द वर्ल्ड. Then educational system also acts as a custodian of children. It protects them during work hours, thus enabling parents to commit their energies to other profitable ventures. पहले के जमाने में केवल father working होते थे, mother घर संभालती थी, तो school में बच्चे होते थे तो school या college जो है वो एक custodian of the children के जैसे काम करते. Nowadays the system is changing. Now we both parents has to work. So you must have seen in the tier 1 cities another type of social institute is developing, that is creches, which is mostly near the offices area. So the women, they keep their children over there. So the educational institutes acts as a custodian of the children. Then education serves the society as a forum of citizenship training of future leaders. Okay, सो एजुकेशन जो है वो एक सिटीजनशिप ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता है. जब आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में होते हैं तो आप ये सीखते हैं कि आपके देश में आपका अधिकार क्या है, आपकी ड्यूटीज क्या है और आपको कैसे बिहेव करना चाहिए. एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स आर ऑल्सो द इंजन हाउसेज फॉर इनोवेशन इन द सोसाइटी. अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें एक रिसर्च की बात की गई है कि रिसर्च को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, तो रिसर्चेस के थ्रू क्या होगा, इनोवेशन होगा सोसाइटी में. सो दीज एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स आर द इंजन हाउसेज ऑफ द इनोवेशन इन द सोसाइटी. सो दे डेवलप न्यू नॉलेज एंड स्किल्स, एंड दीज न्यू नॉलेज एंड स्किल्स आर बेनिफिशियली फॉर द एग्जिस्टिंग सोसाइटी. नाउ द थर्ड टाइप ऑफ सोशल इंस्टीट्यूट वी हैव सीन इज द रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स. तो रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स का क्या फंक्शन है? तो पहला फंक्शन है दे ऑफर्स पीपल द मीनिंग एंड पर्पस ऑफ देयर लाइव्स. आपका रिलीजन आपको बताता है कि आपका लाइफ का मीनिंग क्या है, पर्पस क्या है, मोक्ष क्या है. ये सभी बातें आपको आपके रिलीजन के थ्रू पता चलती है, रिलीजियस इंस्टीट्यूट के थ्रू पता चलती है. इट प्रोमोट्स सॉलिडैरिटी एंड सोशल कोहेजन. जब एक ग्रुप ऑफ पीपल एक यूनाइटेड है एक रिलीजियस बिलीफ के थ्रू, तो एक रिलीजियस इंस्टीट्यूशन जो है वो आपके सॉलिडैरिटी और सोशल कोहेजन को मेंटेन करता है. ओके, देन इट कंट्रोल्स द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी. आप बहुत सारे रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स के बारे में देख रहे होते हैं और ये रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स जो है अपने मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, सो दैट दे विल नॉट परफॉर्म द इल एक्टिविटीज इन द सोसाइटी. उनके धर्म के खिलाफ है तो वैसी कार्य नहीं किए जाए. देन रिलीजन परफॉर्म्स द लैटेंट फंक्शन ऑफ सर्विंग एज मीटिंग पॉइंट्स ऑफ अनअटैच्ड मेंबर्स एंड एक्सपेंडिंग सोशल कॉन्टैक्ट्स एसोसिएशंस ऑफ द अटैच्ड मेंबर्स. तो एक लैटेंट फंक्शन क्या हुआ, लैटेंट मतलब हिडन या सेकेंडरी फंक्शन इस रिलीजियस इंस्टीट्यूट का हुआ कि जो लोग फिजिकली यूनाइटेड नहीं है, सामने बैठ करके नहीं मिल सकते हैं, तो वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है फॉर द अनअटैच्ड मेंबर्स. ओके, तो जैसे अगर हिंदू धर्म की बात करें तो केवल इंडिया में ही नहीं है, ऑल ओवर द वर्ल्ड है. तो ये एक रिलीजन जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड
जितने भी हिंदू लोग हैं उनको क्या कर रहा है, यूनाइट कर रहा है. रिलीजन इज अ वर्टिबल सोर्स, वेरिटेबल सोर्स ऑफ सोशल सपोर्ट, कंट्रोल, स्ट्रेस एंड ऑफ साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी. ये बहुत मेजर फंक्शन है. हम देखते हैं कि रिलीजन जो है वो एक सोशल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, कंट्रोल करता है स्ट्रेस को. ओके, अभी जैसे सावन का मंथ चल रहा है तो यहाँ पर आप स्ट्रेस को कंट्रोल कर पा रहे होते हैं. साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी आपको आपके रिलीजन से प्रोवाइड होती है. आप बहुत सारे विचारधारकों की, थिंकर्स की जब सुनते हैं तो एक साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी प्रोवाइड होती है. आप बहुत परेशान होते हैं तो मंदिर जाते हैं तो वो एक रिलीजियस इंस्टीट्यूट है जो आपको साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी या स्ट्रेस से छुटकारा दिलाता है. रिलीजन कुड ऑल्सो प्रमोट सोशल चेंज. बिल्कुल, रिलीजन जो है वो एक सोशल चेंज को प्रमोट करता है. सो दीज आर द फंक्शंस ऑफ रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स. नाउ वी विल सी द फंक्शंस ऑफ इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट्स. इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट्स का क्या फंक्शन? टू प्रमोट फिजिकल वेलबींग ऑफ मेंबर्स. इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट्स, अगर आपके पास परचेजिंग पावर है, परचेजिंग पावर कब आएगी? जब आपके पास, जब आपकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होगी. तो इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होगी देन यू विल गेट द परचेजिंग पावर. देन यू विल गेट द परचेजिंग पावर, यू विल बी हैविंग ऑल द फिजिकल एमिनिटीज इन योर सोसाइटी, इन योर सराउंडिंग, सो दैट यू विल लीव अ लाइफ और एक कंफर्टेबल लाइफ आप जी सकते हैं. तो ये इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट का फंक्शन हुआ. तो इसलिए बैंक्स जो है वो लोन प्रोवाइड करती हैं. ओके, तो ताकि आपका फिजिकल वेलबींग हो सके. गवर्नमेंट की बहुत सारी योजनाएं चल रही होती हैं. टू मैनेज द स्कार्स रिसोर्सेज ऑफ सोसाइटी इन द मोस्ट प्रूडेंट मैनर. इकोनॉमिक इंस्टीट्यूट का ही ये काम है कि जो रिसोर्सेज है, स्कार्स रिसोर्सेज, इट मीन्स द रिसोर्सेज विच इज फाउंड इन वेरी लेस क्वांटिटी. ओके, तो जो रिसोर्सेज है उसका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो विद इन द ईच एंड एवरी क्लास ऑफ द सोसाइटी. तो इसलिए हम देखते हैं कि हमारे देश में क्या है, टैक्स पेयर्स हैं, मिडिल क्लास ऑफ द सोसाइटी. ओके, तो हम लोग टैक्स पे करते हैं और उस टैक्स पे करने के वजह से हमारी जो बेसिक एम्यूनिटीज है, रिक्वायरमेंट है, वो पूरी होती है. रोड्स बन रहे होते हैं. ओके, सरकार कहीं अपने फंड से तो पैसे नहीं लाती है. हमारे जो टैक्स होते हैं वो आप डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पे कर रहे होते हैं. जब एक आप साबुन की टिकिया भी खरीदते हैं तो भी आप टैक्स पे कर रहे होते हैं, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो. तो सरकार की योजनाएं हैं ताकि जो भी रिसोर्स है सोसाइटी की वो प्रूडेंट मैनर में इक्विटेबली सबको डिस्ट्रीब्यूट हो सके. तो ये एक दूसरा फंक्शन हुआ इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन. तीसरा फंक्शन है टू डिस्ट्रीब्यूट गुड्स एंड सर्विसेज अक्रॉस द सोशियो कल्चरल ज्योग्राफिकल डिवाइड्स विथ मिनिमल डिसएडवांटेजेस टू सोशल ग्रुप्स. तीसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन का कि गुड्स एंड सर्विसेज का अक्रॉस द कंट्री, सो सोशियो कल्चरल और ज्योग्राफिकल डिवाइड्स. ओके, हम पाकिस्तान से ज्योग्राफिकली डिवाइडेड हैं बट स्टिल वी गेट लाइक डेट्स we get from there. Okay, so with minimal disadvantages to the social groups. Then the next one, to strive and maintain the smooth synergistic link with other social institution for effective functioning of the society. Koi bhi social institution ho, chahe wo family ho, chahe wo political ho, chahe wo religious ho, sabhi ko ek economy ki, ek financing ki zarurat hoti hai. और ये इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन जो है वो इस फाइनेंसिंग के थ्रू सभी सोशल इंस्टीट्यूट्स में एक सिनर्जी को मेंटेन कर रहा होता है. लास्ट टाइप ऑफ सोशल इंस्टीट्यूट इज पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन. वी हैव सीन व्हाट इज पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन. नाउ व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन. सो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर इन द सोसाइटी. ओके, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना ये पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का काम होता है. इट मेक्स, इंटरप्रेट्स एंड एनफोर्सेस रूल्स एंड रेगुलेशंस, लॉज इन एरिया ऑफ अथॉरिटी. तो जो भी एरिया ऑफ अथॉरिटी है वहां पर कौन से रूल बनने हैं, उन रूल को इन्फोर्स कैसे करवाना है, लागू कैसे करना है, वो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का काम होता है. इट प्रोटेक्ट्स लाइव्स एंड प्रॉपर्टीज ऑफ मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी फ्रॉम इंटरनल एंड एक्सटर्नल threats.
ये पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस जो है वो प्रोटेक्ट करता है लाइव्स को एंड प्रॉपर्टीज ऑफ मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी फ्रॉम इंटरनल एंड एक्सटर्नल थ्रेट्स. ओके, तो हमारा गवर्नमेंट ही है जो, या पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो है वो इंटरनल थ्रेट्स और एक्सटर्नल थ्रेट्स, ओके, बाहरी देशों से जो खतराएं हैं, अंदर में देश के अंदर में जो खतराएं हैं, तो उस सभी को वो आइडेंटिफाई करते हैं और उससे लाइव्स को और प्रॉपर्टीज को प्रोटेक्ट करते हैं. इट मेंटेन्स द रिलेशंस ऑन बिहाफ ऑफ मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी. आप पार्लियामेंट में अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजते हैं ना, तो वो एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है, तो एक ऑन द बिहाफ ऑफ द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी विथ अदर सोशल ग्रुप्स फॉर मैनुअल बेनिफिट ऑफ ग्रुप ग्रुप्स. तो ये पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो है वो एक लिंकेज के तरह काम करता है जो बाकी सभी इंस्टीट्यूशन को क्या करेगा, रेगुलेट करेगा ताकि म्यूचुअल सभी का बेनिफिट हो, सोसाइटी का बेनिफिट हो. इट इज वेरिटेबल टूल फॉर हार्वेस्ट ऑफ पब्लिक ओपिनियन एंड डिसीजन मेकिंग इन द सोसाइटी. तो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन का काम ही है कि वो डिसीजन बनाए, रूल्स बनाए, रेगुलेशंस बनाए जो कि सोसाइटी को बेनिफिट करे और सोसाइटी के मेंबर्स को बेनिफिट करे. सो थैंक यू क्लास. सो टुडे व्हाट वी हैव डिस्कस्ड, वी हैव डिस्कस्ड व्हाट इज इंस्टीट्यूशन, वी हैव डिस्कस्ड दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इंस्टीट्यूशन एंड सोशल इंस्टीट्यूशन, ओके, और सोसाइटी एंड सोशल इंस्टीट्यूशन. देन वी डिस्कस्ड अबाउट द पर्सपेक्टिव्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द एलिमेंट्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन, एंड at last we have seen the different types of social institution and their functions. So these terminologies may help you in the examination. Okay, thank you everyone, take care, good night.